हेलो गाइस, दिस इज आर्नी एंड वेलकम टू टर्बो एक्सट्रीम। तो आज है वर्ल्ड मोटरसाइकिल डे और आरओबी की राइड है। एम्बियंस मॉल पे मीटिंग पॉइंट है, वहाँ से हम जाएंगे होटल हवेली NH8 पे। तो अभी हो रहे हैं मॉर्निंग के 5:30। चलते हैं आज मीटिंग पॉइंट पे आई रियली डोंट नो कितने बाइकर्स आने वाले हैं। काफ़ी सारे मेरे फ्रेंड्स आने वाले हैं, कॉमन फ्रेंड्स, जिन्होंने मुझे इनवाइट भी किया है इस राइड के लिए। तो चलते हैं और राइड इंटरेस्टिंग होगी। और इस राइड के बाद हम चलेंगे चिलैक्स एंड रिलैक्स। वहाँ पे आज हम कुछ फन करने वाले हैं। आज इंडिया पाकिस्तान का मैच भी है, मैच भी हम देखने वाले हैं। 3 बजे से मैच स्टार्ट होगा वहाँ पे। और चिलैक्स एंड रिलैक्स पे कुछ मैच के लिए स्पेशल इंतजाम है। ऑल्दो वो मैच इस वीडियो में कवर नहीं होने वाला है, स्टिल देखते हैं, वहाँ पे मस्ती करते हैं, चलते हैं, थोड़ा सा फन करते हैं, कुछ नए बाइकर्स से मिलते हैं, कुछ बैचेस लगाते हैं आज नए और लेट्स हैव फन। तो गाइस, वी आर रेडी टू रोल और टाइम हो रहा है 5:45। मीटिंग पॉइंट पे मुझे 6 बजे पहुँचना है। 6 बजे तो खैर नहीं पहुँचेंगे, यहाँ से 20-25 मिनट लगते हैं। सो लेट्स मूव टू मीटिंग पॉइंट जल्दी से। गाड़ी में हूँ मैं, थोड़ी सी गंदी हो रही है तो कोई बात नहीं, देखी जाएगी जैसी भी हो रही है। सो चलते हैं मीटिंग पॉइंट पे जल्दी से।
है बहुत ही सेक्सी और राइडर्स काफ़ी सारे आए हुए हैं आज। राइड भी बहुत लंबी हो गई है और लाइन काफ़ी लंबी लगी हुई है। सो अब हम चल रहे हैं हवेली और हवेली पे चल के वहाँ पे कुछ और मेमोरीज शूट करते हैं। एनीवेज मैं मौसम दिखाता हूँ आपको और बाहर बारिश दिखाता हूँ कैसी हो रही है। वैसे मौसम कुछ ऐसा हो रहा है, बारिश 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 और तगड़ी वाली बारिश। और बाइकर्स आज सारे ही गीले होने वाले हैं, ऑलमोस्ट सारे बाइकर्स गीले होने वाले हैं आज। तो आज सारे ही राइडर बहुत अच्छे वाले भीग चुके हैं और बारिश हो रही है बहुत ही मस्त वाली। बस बारिश देख के समझ तो आ ही गया होगा कि कैसी आ रही है। बाइकर्स अभी आए नहीं हैं, मैं कार पे हूँ तो जल्दी आ गया। और लेट्स सी बाइकर्स किस हालत में आते हैं, दिखाऊंगा आज वो भी। गाइस ये है वेन्यू, अंदर आ गया हूँ मैं। बाहर बारिश हो रही है तो वेन्यू मैं नहीं कर सकता। यहाँ पे कि राइड ऑन का पूरा शोकेस हुआ है। दैट मग इज फैंटास्टिक। ये स्टिकर तो कुछ जाना पहचाना है ही। लाइक दिस लोगो, वैसे DOC डोमिनार ऑनर्स ग्रुप अच्छा लग रहा है। Ultimate. Amazing. Training awesome, yaar. एक बार यहाँ मेरे वाले के Amazing. This is an amazing scene. Sir, present. Present. सब अपनी हाजिरी लगाए। आ जाओ। वाओ, परफेक्ट। आज सारे ही बहुत अच्छे लग रहे हैं। आप तो आ गए टूटे। पानी वानी भर गया था। ये लड़का जा रहा है किससे आ गया? उधर बैक साइड। मेरी एंट्री 2 बार हो गई। अमेजिंग, अल्टीमेट सीन है आज तो। व्हाट बारिश है, मजा आ गया। So guys, hello, how was the ride? छोटे बच्चों के लिए आपको
आई होप आपको ये वीडियो पसंद आया। राइड बहुत फैंटास्टिक थी आज की, बहुत सारे राइडर्स आए हुए थे, बारिश बहुत तेज़ थी, ऑलमोस्ट सारे भीग गए थे, भीग क्या गए थे, इवन पानी बह रहा था उनके अंदर से, टपक रहे थे वो सारे। सो अब सब स्विमिंग पूल में हैं, स्विमिंग पूल का ऑलरेडी खैर मैं दिखा चुका हूँ, तो अब सब ऑलमोस्ट जाने की तैयारी में हैं। यहाँ पे हमने ब्रेकफास्ट किया, स्विमिंग की, बहुत सारी बातें शातें की, बहुत हंसी मजाक किया, मस्ती की, बहुत कुछ और करना था पर बारिश के चक्कर में आज थोड़ा सा मिसमैच हो गया सब कुछ, बट स्टिल सब ने बहुत इन्जॉय किया, राइड बहुत इंटरेस्टिंग थी। सो गाइज व्यूज़ बहुत अच्छे आ रहे हैं, सर्कल आ रहा है, क्लिक करो, सब्सक्राइब कर लो, एंड मेरे लास्ट के 2 वीडियोस, एक एरा और एक एरा, इनको भी देख लेना, काफ़ी इंटरेस्टिंग वीडियोस हैं और इसमें से एक काफ़ी इन्फॉर्मेशनल है। सो गाइज दिस इज आर्नी एंड यू आर वॉचिंग टर्बो एक्सट्रीम।